तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल इट्स योर टेक। दोस्तों, क्या आपके भी व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम आ रही है या आपके व्हाट्सएप पे कोई भी नोटिफिकेशन आ रहा है लेकिन आपके फोन में कोई भी साउंड नहीं आ रहा? तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो? तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फोन की सेटिंग्स पे जाना है। अब आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो देखिए, अगर आपके फोन में ये नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन बिल्कुल लो पे है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको इसे यहाँ से बढ़ा लेना है। तो देखिए, हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम यहाँ से ठीक हो जाए। अब अगली सेटिंग आपको क्या करनी है, आपको अपने फोन की सेटिंग्स पे वापस आना है और यहाँ पर देखिए आपको सर्च का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आपको लिखना है डू नॉट डिस्टर्ब। तो देखिए, डू नॉट डिस्टर्ब लिखने के बाद आपको यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और अगर ये ऑप्शन आपके फोन में चालू है आपको इसे यहाँ से बंद कर लेना है। अब देखिए, नेक्स्ट सेटिंग आपको क्या करनी है, अब आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करना है। अब व्हाट्सएप में आने के बाद आपको यहाँ पर 3 डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे चले जाना है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ ही नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब देखिए, यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पर मैसेज के नीचे ही एक नोटिफिकेशन टोन का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको नोटिफिकेशन टोन को चेंज करके चेक करना है और यहाँ से ओके कर लेना है। तो इसी तरह से आपको नीचे की तरफ एक ग्रुप नोटिफिकेशन टोन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे साउंड पे क्लिक करना है और यहाँ से इसकी भी साउंड को चेंज करके देख लेना है और यहाँ से ओके कर लेना है। अब देखिए, आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ ही 3 डॉट्स दिख रहे होंगे, आपको 3 डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करना है। तो देखिए, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन साउंड आना शुरू हो जाएगा। अगर अभी भी आपको व्हाट्सएप पे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है, तो अब आपको व्हाट्सएप का जो अपने फ़ोन में आइकन दिख रहा है आपको इस पर टच करके रखना है। अब आपको यहाँ पे आई वाले आइकन पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो देखिए, हो सकता है कि ये ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद हो, तो आपको इसे यहाँ से चालू कर लेना है। तो जैसे ही आप इसे चालू करोगे तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सोल्व हो जाएगी। तो आपके व्हाट्सएप पे जो नोटिफिकेशन साउंड है वो आना चालू हो जाएगा।